अनुसार क्या बताएंगे? आज दिनांक 4/4/2024 को पुलिस अधीक्षक कुरुक्षेत्र के दिशा निर्देश अनुसार नशा की रोकथाम के लिए एएनसी स्टाफ द्वारा एसआई महेंद्र सिंह के नेतृत्व में लेडी कांस्टेबल सहित सूचना प्राप्त होने पर टीम तैयार की गई कि मंजू व मुस्कान जो शाहबाद की रहने वाली हैं और दिल्ली से चूरा पोस्ट लेकर आएंगी, जिस संबंध में उनकी गाड़ी का नंबर भी गुप्त सूचना में प्राप्त हो गया था, जो चिड़ियाघर पीपली के पास नाकाबंदी की गई और उन लेडीज़ को कार सहित रोका गया और उनके मौका पर श्री ओम प्रकाश एचपीएस डीएसपी को बुलाया गया और कार की तलाशी विधि अनुसार अमल में लाई गई, जिस कार में 2 कट्टों में 20 किलोग्राम चूरा पोस्ट बरामद हुआ और दोनों लेडीज से गहनता से पूछताछ की जाकर न्यायालय में पेश किया जाएगा।